दोस्तों ये लड़की यहाँ एक्सरसाइज कर रही होती है। इसके पीछे एक टब रखा होता है जिसमें ये पीछे खड़ी लड़की पाइप से पानी भरती है और इस टब में बहुत सारी बर्फ डाल देती है। फिर इस टब के ऊपर ये लड़की एक टॉवल रख देती है जिसका एक्सरसाइज कर रही लड़की को बिल्कुल भी पता नहीं होता है। इस चीज का फायदा उठाकर ये दूसरी लड़की इसके सामने जाती है और उसे एक्सरसाइज सिखाने लगती है और उसे अपनी बताई हुई टिप्स के आधार पर एक्सरसाइज करने का बोलती है। एक्सरसाइज कर रही लड़की को बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि आगे उसके साथ क्या होने वाला है। आगे उसके साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आगे क्या हुआ ये जानने से पहले मैं भोलेनाथ से प्रार्थना करूंगा, हे भोलेनाथ जो भी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करे उसके माता पिता को हमेशा खुश रखना। और हाँ, आप कमेंट में हर हर महादेव जरूर से लिख देना। आगे फाइनली वह लड़की उसके हाथों को पकड़कर एक्सरसाइज करवाने लग जाती है और उसको टब में गिरा देती है।